नमस्कार दोस्तों, मैं एक प्रोडक्ट के बारे में बताना चाहता हूँ। अभी तुलसी कुरकुमिन का नाम से है, बेनमूल कंपनी का है। और यह प्रोडक्ट इसमें 3 चीज़ डाला गया है। एक केसर, दूसरा तुलसी, तीसरा हल्दी। इसमें जो ग्रेडिएंट डाले हैं बहुत अच्छा 100% डाला गया है। रेजिनाइटिस, तुलसी कई जगह काम करता है। तुलसी रेजिनाइटिस, नाक में जलन हो, खजुलाहट हो, उसमें अच्छा काम करता है। और ब्रोंकाइटिस में काम करता है। श्वास नली में भी अच्छा काम करता है। किसी व्यक्ति को अगर रेजिनाइटिस हो, साइनाइटिस हो, रेंजाइटिस हो, उसमें बहुत अच्छा काम करता है इसमें, क्योंकि इसमें 3 तत्व बहुत अच्छा डाला। केसर सैफरान के नाम से जाना जाता है, हल्दी टर्मरिक के नाम से जाना जाता है, तुलसी ये सब जानते हैं लोग। तुलसी के फायदे अनगिनत गुण हैं, जो कैंसर, श्वास नली में, प्रागण में बहुत अच्छा काम करता है। और सैफरान केसर युक्त भी कैंसर में काम करता है। और इस प्रकार खांसी, दमा, जितनी समस्याएं प्रागण से होते हैं, नज़ला जुखाम बनता है, ये तीनों गुण बहुत उत्तम है। इसको मैं दोस्तों दिखाना चाहता हूँ। इसका मार्पी और नाम भी दिखाना चाहता हूँ। तुलसी कुरकुमिन बेनमूल फार्मा कंपनी ने बनाया है। इसमें 100% नेचुरल प्रोडक्ट डाला है। ये केमिकल युक्त नहीं है। इसमें बहुत से तुलसी कुरकुमिन के नाम से अभी तक फेमस नहीं हुआ है। बहुत से तुलसी आए हैं, लेकिन उसमें कुछ गुण हैं, उसमें गुण नहीं है, वो केवल केमिकल रहता है। लेकिन ये केमिकल युक्त नहीं है। यह हर प्राणी, हर आदमी पी सकता है। बड़े आदमी के लिए 1 कप पानी में 5 बूंद मैं दिखा रहा हूँ। ये है तुलसी कुरकुमिन। ये 5 बूंद 1 गिलास पानी में डाल के पी सकते हैं, 1 कप में भी डाल के पी सकते हैं। अगर इसको रेगुलर पिया जाए तो जितनी एंटीबैक्टीरियल हमारे तीनों गुण में दिया गया है, उसकी बैक्टीरिया इम्यूनिटी मजबूत रहेगी और आदमी स्वस्थ रहेगा। और हम तो ये कहेंगे बराबर लगातार इसको पिएं। बच्चों को पिलाना है तो 2-3 बूंद डालें लगभग 1 कप पानी में। इसको लगातार पिलाएं, अपनी इम्यूनिटी मजबूत रहें। कोरोना काल में जो बूस्टर जिसकी कमज़ोर होता है, वो पूरा जो है बहुत अच्छा चला, बहुत बढ़िया रिजल्ट मिला। लोग इसको पिए और तरह तरह के मांगे। इसकी मार्पी आपको दिखाता हूँ, 240 रुपये है, ज़ूम करके दिखा देता हूँ। और बहुत महंगा नहीं है। लोग कहते हैं कि ये तुलसी तो बहुत महंगा है, ऐसा नहीं, इसका गुण बहुत महंगा है, इसलिए सस्ता है। जो व्यक्ति लेकर, मैंने कई मरीजों को मैंने दिया हूँ, इसको पिए हैं, उनका ही नज़ला जुखाम, सांस, सारी संबंधित बीमारियां काफ़ी दूरी है। कुछ मैंने और दवा प्रोडक्ट के साथ दे दिया हूँ, बहुत अच्छा रिजल्ट मिला है। जो दमा के पेशेंट हैं उनके लिए बहुत अच्छा है। और दोस्तों इसको ज़रूर पिलाएं। और मैं इस टॉपिक के बारे में जो दिखाना चाहा दिखा दिया। और इस प्रोडक्ट में रखता हूँ और इसी प्रकार मैं वीडियो बनाता रहूँगा। और आप लोगों को अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा
सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।